Click on the subscribe button and press the bell icon for more updates. Hi guys, I'm Umakant from Avenger Club. Today I'll show you seat modification on Bajaj Avenger which I have been using for like already 6 months. लेकिन उससे पहले आज हम जा रहे हैं भुलेश्वर टेम्पल एक छोटी सी ब्रेकफास्ट राइड के लिए. दिस टेम्पल इज़ ऑन पुणे सोलापुर हाईवे. इट्स वेरी ब्यूटीफुल टेम्पल. इट्स अ शिवा टेम्पल. एवेंजर क्लब का ये साल का पहला राइड है और इसलिए हम टेम्पल जा रहे हैं. तो मिलते हैं फिर से सीट मॉडिफिकेशन के डिटेल्स देखने के लिए, लेकिन उससे पहले भुलेश्वर टेम्पल जाके आते हैं. लगभग 28 लोगों ने पार्टिसिपेशन दिखाया इस बार. आई एम लीडिंग द राइड और सयम एंड वीरू आर टेलिंग. राहुल इज डूइंग द ड्रैग रेसिंग. हाई ठंड जो कि इस बार राइडिंग टेल बहुत बड़ा है तो मैं ज़्यादा ओवर स्पीड भी नहीं कर रहा हूँ और बहुत से नए लोग भी हैं. मेरे हाथ बिल्कुल जम गए हैं. मेरे हैंड ग्लोव्स को बहुत सारे इवेंट्स है. उसकी वजह से हाथों में बहुत ठंड लग रही है. आप मेरे राइट साइड में सन देख पा रहे हो, बिल्कुल रेड, बहुत खूबसूरत दिख रहा है. आहा मस्त. हमारे लद्दाख वीडियोस को बहुत पॉजिटिव रिस्पांस मिल रहा है और अभी और कुछ पार्ट्स रिलीज़ करने बचे हुए हैं. टाइम कंस्ट्रेंट की वजह से मैं और पार्ट्स रिलीज़ नहीं कर पा रहा हूँ, पर जल्दी ही करूँगा मैं बाकी के पार्ट्स रिलीज़. जो लोग मुझे कमेंट्स में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछ रहे हैं रिगार्डिंग प्रिपरेशन, एवेंजर परफॉर्मेंस और भी बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, उनके लिए एंड में मैं एक फुल फ्लेज वीडियो बनाऊंगा जिसमें ये सारे क्वेश्चंस आंसर करूंगा. सो डोंट माइंड अगर मैंने कमेंट में आंसर नहीं दिया है, क्योंकि इन सम केसेस आंसर्स बहुत लंबा है और वो कमेंट में ठीक से कम्युनिकेट नहीं कर पाऊँगा. तो इट्स बेटर मैं मैक्सिमम जो लेंथी आंसर्स है वो मैं वीडियो में ही कवर करूँगा. और वीडियो में इन जनरल मैं ओवरऑल प्लानिंग, प्रिपरेशन, राउट डिटेल्स, बहुत सारी चीज़ें और भी कवर करने की सोच रहा हूँ. तो सारे पार्ट्स ख़त्म होने के बाद में मैं वो एक वीडियो पब्लिश करूँगा.
पहुंच गए फाइनली। तो हम भुलेश्वर टेम्पल पहुंच गए हैं। बहुत खूबसूरत है। ठंड भी बहुत है। तो अभी मैं आपको सीट मॉडिफिकेशन के बारे में बात करने वाला हूँ। मैं पिछले साल कन्याकुमारी गया था और कन्याकुमारी की राइड में मेरा स्टॉक सीट था। तो ऐसा नहीं मेजर बैक पेन, बट फिर भी एक हल्का सा पेन तो हुआ था। मतलब आफ्टर राइडिंग फॉर लाइक 6-7 डेज कंटिन्यूसली, तो हल्का सा पेन महसूस हुआ था। फिर उसके बाद में मैंने डिसीजन लिया कि मैं सीट मॉडिफिकेशन करूँगा। फिर सीट मॉडिफिकेशन करने के लिए हमारी टीम में बहुत सारे लोगों ने अलग अलग टाइप के सीट मॉडिफाई किए थे और मुझे कोई भी पसंद नहीं आया था, क्योंकि एक तो बहुत हार्ड और बहुत टफ थे। फिर नानापेट में शंकर राव पवार करके एक दुकान है, सीट मॉडिफायर्स है वो। तो उनसे मैंने बात करी और उनको बताया कि एक सर्टेन सॉफ्टनेस मुझे चाहिए सीट में, और फिर उन्होंने जो सीट बना के दिया वो बहुत बढ़िया हुआ। और ये पूरा ट्रेंड हमारी टीम में फिर सब ने फॉलो किया। लगभग 10 से 11 बाइक ने ऐसे सीट कस्टमाइजेशंस करी उसके बाद में। तो अब मैं आपको मेरा सीट मॉडिफिकेशन दिखाने से पहले टीम में और किस किस टाइप के सीट मॉडिफिकेशंस किए हुए हैं वो दिखा देता हूँ। हाँ, तो ये एक सीट मॉडिफिकेशन है जिसमें राइडर को यहाँ टिकने के लिए है और पिलियन का सीट ऊंचा है। बट अगर आप ये देखोगे ये बहुत ही हार्ड है और जो कंफर्ट है वो पूरा चला गया। मतलब सीट कस्टम करके ऐसा यूज़ नहीं हुआ, इतना टफ है। आपको और एक सैम्पल सीट बताता हूँ हमारा देख के। फिर संदीप जी है, उन्होंने भी सीट कस्टमाइज़ किया। उनका सीट कस्टमाइज़ उन्होंने मतलब हमारा डिज़ाइन देखा और फिर कस्टमाइजेशन किया। तो ये है उनका सीट। इनका राइडर सीट है थोड़ा सॉफ्ट, बट पिलियन सीट फिर भी बहुत हार्ड है, बहुत हार्ड। और ये देखोगे ये शेप है, ये बिल्कुल 90 डिग्री है, बिल्कुल 90 डिग्री, जिसकी वजह से मतलब वो जो अपनी बैक कैसी यहाँ कर्व होती है तो वो कर्व नहीं है, बिल्कुल फ्लैट बना के रख दिया है। तो ये एक इसमें फ्लॉ दिख रहा है। और भी लोगों ने कस्टमाइजेशंस किए हुए हैं, और बहुत सारी बाइक्स जिन्होंने कस्टमाइजेशंस किए हुए हैं वो अभी यहाँ आए हुए नहीं है, तो मैं ज़्यादा सैंपल नहीं दिखा पाया आपको। बट अभी चलते हैं मेरा सीट देखने। तो ये रहा मेरा मॉडिफाइड सीट। हाँ, तो अगर आप देखोगे पिलियन सीट, तो पिलियन सीट बहुत सॉफ्ट है। स्टॉक सीट से ज़्यादा इसको वाइड किया हुआ है। अपना स्टॉक साइड बहुत इतना ही रहता है नैरो, इसका देखोगे स्टॉक से ज़्यादा ये वाइड है और बहुत ही सॉफ्ट है। आप जब बैठते हो तो आपको सॉफ्टनेस फील होती है, दबता है ये अंदर। उसके अलावा ये राइडर सीट है, राइडर सीट भी बहुत सॉफ्ट है। इन्होंने घिस के इसको कम करा हुआ है और यहाँ पे एक बकेट की क्रिएट की, और ये फ्लैट 90 नहीं है। इसमें अगर आप देखोगे तो हल्का सा कर्व है, तो जब राइडर बैठता है और इसके ऊपर पीठ प्रॉपरली आराम से इसको टिक सकता है, पीठ कोई प्रॉब्लम नहीं। और इसकी वजह से एक राइडिंग पोजीशन जो है वो बहुत कंफर्टेबल हो गई है। बहुत अच्छा, मतलब आराम से बैठ के इसको टिक सकता है, रिलैक्सफुली चला सकता है। ऑब्वियसली टारगेट तो ये नहीं है कि भाई हमको राइड करते वक्त सोना है, बट जो एक कंफर्ट राइडर को चाहिए होता है वो बिल्कुल इसमें मिल जाता है। और स्पेशल पिलियन को भी बहुत कंफर्टेबल है। मैंने ये सीट लगवाने के बाद में मेरी वाइफ के साथ भी काफ़ी सारी राइड्स की और वो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल थी उसके लिए। अदरवाइज़ जब वो मेरे साथ में स्टॉक सीट पे, पिलियन सीट पे जब साथ में आई थी, तो शी वाज लाइक कंप्लेनिंग अबाउट बैक पेन और कंफर्ट भी नहीं मिल रहा था, क्योंकि वाइडनेस वो बहुत नैरो सीट थी। ये सीट का कॉस्ट
लगभग 3000 पड़ा है, मतलब उन्होंने हमारा ओल्ड सीट लिया, उसी को मॉडिफाई करते और एक्स्ट्रा 3000 रुपीज़ हमसे लिया। बाद में फिर जो कि हमारा अकाउंट ये मॉडिफिकेशन का बढ़ने लग गया, तो उन्होंने फिर कुछ लोगों को 2500 में बना के दिया और कुछ लोगों को फिर भी लेकिन 3000 ही दिया। ये पुणे में नानापेट में शंकर राव पवार सीट कवर्स है, उनके पास में ये मॉडिफिकेशन होता है। अगर आपको आप पुणे में हो और आपको अगर ये मॉडिफाई करना ही है तो। और हाँ, इस राइड के बाद में मैंने लेह लद्दाख की राइड की थी और बिलीव मी मैंने 20 डेज़ राइड की थी पूरी लेह लद्दाख, पुणे से लेके लेह, लेह से पुणे। जो आप मेरे दूसरे वीडियोस देखोगे तो उस इस वाली सीट पे मैंने वो राइड करी थी और बहुत कंफर्टेबल राइड हुई। मुझे कहीं भी बैक पेन नहीं हुआ। और इसके बाद मतलब मेरे जैसा मिलिंद ने किया था, मिलिंद था लद्दाख राइड में, समरजीत था, मयूर था, इन सब लोग ने यही सेम टाइप का सीट बना था, उन लोगों को भी किसी को भी प्रॉब्लम नहीं हुई। तो अगर आपको ऐसा वाला सीट कस्टमाइजेशन करना है तो ये आप वीडियो अपने सिटी में अगर कोई सीट कवर्स वाले हैं या सीट मॉडिफायर्स है, उनको ये सैंपल दिखा सकते हो और उनको आइडिया आ जाएगा कि एग्जैक्टली क्या करना है। बेसिकली उन्होंने अपना जो स्टॉक सीट है उसको पहले घिसा के यहाँ पे एक कर्व बना के फिर यहाँ पे पैडिंग लगा के इसकी वाइडनेस बढ़ाई और ये बढ़ाई। अब देखोगे ये पीछे पूरा चिपक रहा है बैकरेस्ट को, पहले वाला ओल्ड वाला इतना बैकरेस्ट को चिपकता नहीं है। तो इसमें हर तरफ से फोम डाली और जो फोम डाली, फोम की भी क्वालिटीज़ होती है, उन्होंने बहुत हाई क्वालिटी फोम डाला, इसीलिए पैसा भी उतना लेते हैं और उस फोम की वजह से ये बहुत सॉफ्ट है। साइड से भी अगर देखोगे तो ये बाहर आया हुआ है अपने चीज़ेज़ के बिल्कुल, वरना ये जो अपना स्टॉक सेट होता है वो थोड़ा और अंदर की तरफ होता है। तो ये था मेरा सीट मॉडिफिकेशन, 3000 रुपीज़ इसका कॉस्ट है। और आपको अगर आपकी सिटी में ये कराना है तो आप अपने सीट मॉडिफायर को ये डेमो डिज़ाइन दिखा सकते हो, उसको हेल्प होगा। अगर इसके ऊपर आपको कुछ दूसरे क्वेश्चंस है या कुछ सजेशंस है तो कमेंट में लिखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी ये सीट मॉडिफिकेशन के बारे में पता चले। तो ये था सीट मॉडिफिकेशन के डिटेल्स। अभी मैं टेंपल के अंदर जा रहा हूँ एंड दिस इज़ माय फर्स्ट टाइम। मैं इससे पहले कभी इस टेंपल में आया नहीं हूँ और काफ़ी मतलब लगभग 4 से 5 महीने से काफ़ी लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे कि भुलेश्वर टेंपल चलते हैं और हमने नए साल का पहला राइड डिसाइड किया कि भुलेश्वर टेंपल जाएंगे। एक तो हम आए भी बहुत सही टाइम पे है, मस्त मॉर्निंग है, सूरज निकला हुआ है, बहुत प्यारा मौसम है, ठंड है और ज़्यादा भीड़ भी नहीं है, तो मस्त शांत लग रहा है। ये बहुत बड़ा है। टेंपल के अंदर जाने से पहले आपको साइड का नज़ारा दिखाता हूँ, बहुत मस्त लग रहा है।